कुछ ऐसे पक्षियां जिनकी आवाज सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। नंबर 1, शूबिल। नंबर 2, लून। नंबर 3, व्हाइट बेलबर्ड। नंबर 4, हॉर्न स्क्रीमर। आपको इन चारों में से कौन सी पक्षी की आवाज सबसे ज्यादा हॉरिफिक लगी? कमेंट्स में बताइएगा जरूर। और आपको ऐसे ही डेली नए नए इंफॉर्मेटिव वीडियोस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।